देखिए, अगर कभी आप लोगों की वॉल्यूम बटन का ये पत्ता कट जाए तो आप कैसे रिपेयर करोगे? सेम ऐसे ही 4 पॉइंट इधर भी होंगे और यहाँ पे आसपास टीपी होंगे, उनसे पावर का पता लगा लीजिएगा कि पावर बटन का पॉइंट कौन सा है, और साथ में ग्राउंड का भी पता लगा लीजिएगा। बाकी बची आपकी दोनों वॉल्यूम। पावर वाली का जंपर पावर वाले से लगा देना है, ग्राउंड का जंपर ग्राउंड से लगा देना है और ऑन ऑफ बटन दबा देनी है। ऑन ऑफ दबाते ही फोन ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद इस ग्राउंड को टच करके देखिए, जिससे वॉल्यूम अप हो उसका वॉल्यूम अप से जंपर लगा दीजिए, जिससे वॉल्यूम डाउन हो उसका वॉल्यूम डाउन से लगा दीजिए। अब इसमें क्या होता है, जब इसको आप खोलोगे, इसके ऊपर की टिकली हटाएंगे तो इसके अंदर ऐसे इनर आउटर दिखेंगे। तो आपको ग्राउंड कैसे करना है, जो इनमें कॉमन हो, जैसे आउटर आउटर आपस में कनेक्ट है तो वो ग्राउंड कर दीजिए। और इनर का क्या करना है, इनर में आपको ये जंपर लगाने हैं जो अभी हमने बताया।